Hello everyone, I am Logesh and welcome back to our channel Online Learning. This video is related to TCS NQT 2024 roadmap, how to crack TCS exam in first attempt. In this video, I will share secret strategy with all of you in order to crack the examination, and this is very important video for all of you. So the TCS NQT 24 roadmap is there. So exam pattern is there, in which first section is foundation section and second is advanced section. Before starting our video, let me introduce myself. My name is Lokesh Bagora. I am from Indore. I cracked the Infosys NFTQ examination in 2021 year. Then I got a job as a system engineer at Infosys. Then my team members are also working at top MNCs like IBM, Deloitte, EY, Amazon. And we are providing the free preparation videos for all of you. Okay, hum aapko bilkul TCS NQT ki free preparation videos provide karenge. Talking about exam mail, hall ticket or all the other updates, small to small update we will share on our channel. So if you are from 24 batch, like and share the video. Let's start the video. So basically we have exam pattern in which foundation section is there. It will contain numerical ability and verbal ability and reasoning ability. Part B is advanced section. But how to prepare for this opportunity? It is very, very important because we have only 27 days left. Okay? Because the exam is on 26 April and today is like 30 March. Aaj ka din to complete ho hi gaya hai. So basically maan sakte ki humare paas sirf total hisab se hum maan sakte ki humare paas 27 days hai ya fir 26 days hum maan sakte hai. Okay, kyunki 26 April ko to exam hi hai aur 25 April tak aapki preparation hone wali hai. So one of the most important point that I have to mention. First of all, if you are preparing for any opportunity, like you are preparing for TCS NQT, so TCS NQT consists of different part. Okay, in the foundation section, numerical ability, verbal and reasoning are there. Okay, number of questions in numerical is 20, verbal 25 and reasoning ability 20. And this is a duration. Okay, part B is advanced section and it is very, very important. Okay. If you are focusing on like basically digital and prime, सबसे पहले आप अपने दिमाग में ये बिठा लीजिए, you have to focus for prime role, ठीक है? आप prime role का सोचेंगे तो बहुत अच्छी आपको opportunity मिलेगी, आप अपना 100% आप दे पाएंगे और आपको अपना 100% देना ही है, okay? So in this advanced content reasoning, 14 questions are there, okay? And in the advanced coding, 2 questions are there, okay? You have like 90 minutes of time in the duration and 25 minutes of time in the advanced content reasoning. One of the most important point that you have to memorize that CTC will be 3.3, 3.5, 7, 7.3, 9 and 11.5 LPA. So it is very good opportunity that you are like you are getting the 9 to 11.5 LPA is a salary, okay, or CTC. So it is a very good opportunity. Aapko bahut achhi opportunity mil rahi hai if you are from 24 batch. So sabse pehle to main aapko batana chahta hu, if your aptitude is very strong, okay, aapka aptitude bahut acha hai, bahut time se practice kar rahe hain, aapko sari cheezon ke bare mein pata hai, to ek strategy ko zarur se try kijiyega. फ्री मॉक टेस्ट दीजिए, वो हम भी आपको प्रोवाइड करेंगे, ओके? सो वी विल कंडक्ट डिफरेंट मॉक टेस्ट फॉर ऑल ऑफ यू. प्रिपरेशन को बूस्ट करने के लिए मॉक टेस्ट, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन, यूट्यूब पे, गूगल पे इतना सारा कंटेंट है, आपको प्रीवियस ईयर क्वेश्चन, मॉक टेस्ट सारी चीजें मिलने वाली है, ओके? टाइमर लगा के क्वेश्चन को सॉल्व करना है, डेली प्रैक्टिस करना है, ठीक है? सीक्रेट स्ट्रेटेजी के बारे में मैं कह रहा था कि आई विल टेल यू सीक्रेट स्ट्रेटेजी. The secret strategy is related कि आप questions और सारे parts को कैसे देखते हैं, okay? देखिए, मैं आपको एक चीज बताता हूँ. अगर आपका aptitude अभी, मतलब आपने अभी अभी start किया, आपको पता नहीं है कि हम हमारी preparation कहाँ से start करें, क्योंकि आप means college में busy थे, या फिर आपने मतलब अभी तक start नहीं की है अपनी preparation, so सबसे पहले मैं आप सभी को यही कहूँगा कि हमारे पास total 27 days है. मान के चलते हैं हमारे पास 26 डेज है, ठीक है? क्योंकि कल से हमारे पास 26 डेज ही बचेंगे, 25 अप्रैल तक हमें पढ़ना है, 26 अप्रैल को हमारी एग्जाम है. इसको हम दो पार्ट में डिवाइड कर लेते हैं 13 13 के फॉर्म में, तो जिससे हमारा ये 26 हो जाएगा. अब ये जो 13 वाला पार्ट है, इसमें आपको पता है क्या करना है, इसमें आपको सबसे पहले अपना जो एप्टीट्यूड है उसे कंप्लीट करना है. देखिए, एक चीज बताता हूँ, न्यूमेरिकल सेक्शन बहुत इंपॉर्टेंट है, यहाँ पर आपको बहुत ध्यान देने की जरूरत है. वर्बल सेक्शन मोस्ट स्कोरिंग सेक्शन है, ठीक है?
वर्बल में ये रहेगा कि हाँ आपकी कम्युनिकेशन स्किल्स अच्छी है, या फिर आपको बेसिक चीजें आपको पता है ना, तो आप आराम से स्कोर कर लेंगे, ठीक है। न्यूमेरिकल वर्बल हो गया हमारा रीजनिंग, इसमें आपको थोड़ा लॉजिक लगाना पड़ सकता है, ठीक है, कि क्या लॉजिक होगा क्या होगा। तो ये इसी के साथ साथ आपको डेली, एक चीज बता रहा हूँ कोडिंग के लिए, डेली एक कोडिंग क्वेश्चन सॉल्व करना है, वो PYQ होना चाहिए, ठीक है, वो PYQ हो सकता है या फिर वो प्रैक्टिस क्वेश्चन हो सकता है। सोन वी विल शेयर ऑल्सो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन एज वेल एज सैम्पल क्वेश्चन फॉर ऑल ऑफ यू। एक प्रोग्रामिंग लैंग्वेज चूज कीजिए कोडिंग के लिए, आइदर आप सी चूज कर रहे हैं, आप C++ चूज कर रहे हैं, ठीक है, आप पाइथन चूज कर रहे हैं, या फिर आप जावा चूज कर रहे हैं, ठीक है, टोटली डिपेंड्स ऑन यू, टोटली डिपेंड्स ऑन यू कि आप कौन सी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज चूज कर रहे हैं, बट एक प्रोग्रामिंग लैंग्वेज चूज कीजिए PYQ और प्रैक्टिस कीजिए। बात रहती है कि इन 13 दिनों में हमें क्या करना है। देखिए आपने ये एप्टीट्यूड किया, ठीक है, अब इन 13 दिनों में से शुरुआत के जो 5 दिन हैं वो एडवांस क्वांट पे दीजिएगा, ठीक है, और जो 5 दिन रहेंगे वो रीजनिंग पे दीजिएगा, और बाकी आपको कोडिंग सॉल्व करना है। एक चीज मैं आपको सबसे पहले बताना चाहता हूँ जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है, ये सब चीजें मैंने आपको बताई, आपको क्या करना है। जैसे ये 13 डेज है, आपने है ना, मान लीजिए आपने अपने हिसाब से डिसाइड किया कि भाई मैं 5 दिन क्वेश्चन सॉल्व करूंगा और जो नेक्स्ट 6th डे रहेगा उस दिन मैं अपना खुद टेस्ट दूंगा। आपको खुद अपना टेस्ट देना पड़ेगा, मतलब आप क्या कर सकते हैं, मॉक टेस्ट पे जाइए, फ्री के जो मॉक टेस्ट होते हैं उस पे जाइए, अपना टेस्ट दीजिए खुद के द्वारा, ठीक है, खुद से आपको अपना टेस्ट देना है जिससे कि आप अपॉर्चुनिटी को अच्छे से क्रैक कर सकें। और भी मैं आपको बहुत सारी चीजें बताता हूँ जो कि बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है। देखिए ये सारी चीजें मैंने आपको बता दी है, ये बहुत ध्यान रखिएगा कि आपको मतलब डेली प्रैक्टिस करनी है, टाइमर लगा के क्वेश्चन सॉल्व करने हैं, ठीक है, फ्री मॉक टेस्ट देने। सबसे पहले मैं आपको बताना चाहता हूँ, आप जो भी टॉपिक पढ़े, सपोज आपने सपोज मान लीजिए आपने न्यूमेरिकल का कोई टॉपिक लिया, ठीक है, आपने कोई टॉपिक लिया, अब आपने उससे रिलेटेड क्वेश्चन जो सॉल्व करे, ठीक है, तो आपने क्वेश्चन सॉल्व करे, आप न्यूमेरिकल वाले सेक्शन में टाइमर लगाइएगा क्योंकि टाइम बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा। टाइमर बता देता हूँ, 20 क्वेश्चन है, 25 मिनट का टाइम है, 25 क्वेश्चन है, 25 मिनट का टाइम है, 20 क्वेश्चन है, 25 मिनट का टाइम है, और यहाँ पर 25 मिनट का टाइम है और 14 क्वेश्चन है क्योंकि एडवांस क्वांट और रीजनिंग में आपसे अच्छे लेवल का पूछ सकता है क्योंकि TCS का एप्टीट्यूड बहुत अच्छे लेवल का होता है। तो क्वेश्चंस और टाइमर लगाना है और डेली प्रैक्टिस करनी है, ठीक है, ये बात आपको बहुत ध्यान रखनी है कि डेली प्रैक्टिस आपको करनी है। आप जो भी टॉपिक्स लें, ठीक है, मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि आप सिर्फ हमें फॉलो कीजिए, आप और कंटेंट क्रिएटर्स की वीडियो देखिए, देखिए वो क्या आपको बता रहे हैं, कौन कौन से टॉपिक्स है, प्रीवियस ट्रेंड्स को देखिए कि अभी ऑन कैंपस एग्जाम में किससे क्वेश्चंस पूछे गए थे, आपके कोई फ्रेंड्स हैं उनसे डिस्कस कीजिए कि हाँ ऑन कैंपस की स्ट्रेटेजी क्या थी, उसमें किस टाइप से क्वेश्चंस पूछे गए थे, उसके लिए प्रिपेयर करना है, ठीक है। कोडिंग के लिए एक चीज बताना चाहता हूँ, वर्बल आपका मोस्ट स्कोरिंग सेक्शन है, ट्रिक्स आपको, आप बिल्कुल नए हैं एप्टीट्यूड में, आप ट्रिक्स से सीख लीजिए यूट्यूब से, ठीक है, जैसे क्वांट की आप ट्रिक्स से सीख सकते हैं, आप वर्बल की ट्रिक सीख सकते हैं, रीजनिंग की ट्रिक सीख सकते हैं। मोस्ट स्कोरिंग सेक्शन आपका वर्बल होने वाला है, ठीक है। कोडिंग जो रहता है, एक प्रोग्रामिंग लैंग्वेज चूज कीजिए और सॉल्व कीजिए क्वेश्चन, पहले सिंटेक्स और बेसिक नॉलेज का ध्यान रखिएगा, ठीक है। अब मैं आपको जो इम्पोर्टेंट चीज बताने जा रहा हूँ वो हमारा इम्पोर्टेंट पार्ट है, दैट इज रिलेटेड टू TCS NQT एग्जामिनेशन, ओके। सो बेसिकली आपके पास ये जितने भी दिन हैं आप जो भी सॉल्व करेंगे, ठीक है, एप्टीट्यूड के लिए मैं आपको वापस बता देता हूँ, अगर आपको एप्टीट्यूड में कोई दिक्कत आ रही है आप ट्रिक्स से सीखिए और PYQ जितना सॉल्व हो सकता है आप सॉल्व कीजिए, टाइमर लगा के आप क्वेश्चन सॉल्व कीजिए। वी विल कम अप विथ लाइव सेशंस, ओके, वी विल कम अप विथ लाइव सेशन, वी विल कम अप विथ प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस, ओके, वी विल शेयर द एग्जाम एक्सपीरियंस ऑफ सिलेक्टेड कैंडिडेट्स दैट हाउ दे क्रैक्ड द TCS एग्जामिनेशन, TCS एप्टीट्यूड एग्जाम एंड कोडिंग एग्जाम, ओके, दिस इज ऑल अबाउट दैट। और एक चीज मैं आपको बताना चाहता हूँ, देखिए ये मैंने आपको बताया है कि किस टाइप से ये रोड मैप है, क्या सारी चीजें हैं जिसमें आपको पूरा पता चलने वाला है, आपको कितने दिन अपनी प्रिपरेशन के हिसाब से देने, क्या स्ट्रेटेजी फॉलो करनी है। अब मैं आपको एक चीज और बताना चाहता हूँ, देखिए दिस इज वन ऑफ द बिगेस्ट एंड गुड अपॉर्चुनिटी फॉर ऑल ऑफ यू, इफ यू आर फ्रॉम 24 बैच, दिस इज अ यूनिक अपॉर्चुनिटी दैट दे विल गिव यू 3.3 LPA टू 11.5 LPA, सो डोंट मिस दिस अपॉर्चुनिटी, हम आप सभी के लिए फ्री प्रिपरेशन लाएंगे। मेरा ये वीडियो बनाने का मेन मकसद यही था
कि आप एप्टीट्यूड की ट्रिक से सीखें, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन टाइमर लगा के क्वेश्चन सॉल्व करें। और कोडिंग के लिए भी मैं आपको लिख देता हूं कि कोडिंग के लिए आप कोई भी एक लैंग्वेज ले लीजिए, ठीक है, उसके सिंटेक्स अच्छे से पढ़ लीजिए, ठीक है, आपको बेसिक्स पता होने चाहिए, है ना, और आपको PYQ सॉल्व करने हैं, ठीक है। और मैं आपको ये कहूंगा कि देखिए एडवांस कोडिंग पूछ रहे हैं तो DSA का क्वेश्चन भी आ सकता है, तो उसके लिए आप थोड़ा DSA भी पढ़िए जिससे कि आप क्वेश्चन सॉल्व करें। एल्गोरिथमिक्स बेस्ड क्वेश्चन आने के बहुत बहुत चांसेस हैं कोडिंग में, तो आपको ये ध्यान रखना है। एल्गोरिथम से रिलेटेड भी क्वेश्चन पूछ सकते हैं, तो आपको ये ध्यान रखना है। अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और PYQ जो है अपनी अपने दोस्तों से पूछें, अगर किसी की ऑन कैंपस में एग्जाम हुई है क्या उनकी स्ट्रेटेजी रही है, आप पढ़ सकते हैं, ठीक है। ये इन सेंटर टेस्ट है, आप अपनी मेहनत के अकॉर्डिंग ही नेक्स्ट राउंड में पहुंच पाएंगे। आपको बहुत अच्छे से मेहनत करनी है, सारी चीजें मैंने आपको बता दी है। इफ यू हैव एनी काइंड ऑफ अनदर डाउट लेट मी नो दैट इन द कमेंट सेक्शन। थैंक्स फॉर वॉचिंग द वीडियो, लाइक एंड शेयर द वीडियो।